अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो जैसे कि रमज़ान स्टार्ट हो चुका है और आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। लेकिन रमज़ान के आते ही लोग जो है बहुत ज़्यादा अनहेल्दी फूड खाना शुरू हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ऑयली पकोड़े समोसे खाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं और फिर नज़ला ज़ुकाम खांसी की शिकायत तो बहुत आम है। और आजकल के मौसम भी ऐसा है कि खांसी नज़ला ज़ुकाम सबको हुआ है और ऐसे पेशेंट बहुत ज़्यादा आते हैं। तो मैं आज आप लोगों को खांसी के बारे में सिरप्स बताती हूँ कि कौन कौन से हैं। ये सारे खांसी के ही सिरप्स हैं। ये एसिफाइल, ये भी अच्छी सिरप है कफ़ के लिए, प्रोडक्टिव कफ़ के लिए। और ये ब्रोंकॉल, ब्रोडक्स, ट्राइफल, ये सारी जो है क्रॉनिक कफ़ में भी दी जा सकती है। हमारे चैनल पर आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी। फॉर मोर वीडियोस लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर टू। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ़ यू। बाय।